करीब एक दशक पहले जब भारत में सुपर बाइक्स का दौर शुरू नहीं हुआ था, तब सड़कों पर सुजुकी की हायाबुसा ही कभी कभार नजर आती थी। ऐसे वक्त में अमेरिका की सुपर बाइक बनाने वाली कंपनी हार्ले डेविडसन ने भारतीय बाजार को लेकर उत्साह दिखाया था। कंपनी का इरादा भारत में लंबी रेस का घोड़ा बनने का था, लेकिन अब गिरती मांग और कम मुनाफे के चलते हार्ले डेविडसन ने भारत में अपने कारोबार बंद करने का मन बना लिया है। दरअसल प्रीमियम बाइक बनाने वाली कंपनी हार्ले डेविडसन ने भारत में अपने मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशंस बंद कर दिए हैं। अब कंपनी अपने प्लान्स पर नए सिरे से काम कर रही है। कंपनी की तरफ से पिछले कुछ समय से इसके संकेत दिए जा रहे थे। रिपोर्ट के मुताबिक कंपनी के रीस्ट्रक्चर के लिए $75 मिलियन की जरूरत है, जिसके चलते कंपनी ने अपना प्रोडक्शन और सेल्स दोनों रोक दिया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक हार्ले ने अपनी कुल बिक्री का केवल 5% ही भारत में सेल किया है। ऐसे में हार्ले के दीवानों के लिए यह बहुत बुरी खबर है। इस प्रतिष्ठित अमेरिकन कंपनी ने भारत में 2009 में अपने ऑपरेशंस शुरू किए थे। साल 2010 में हार्ले डीलरशिप पर कंपनी की पहली बाइक आई। कंपनी के मेड इन इंडिया स्ट्रीट 750 मॉडल भारत में काफी फेमस है। पिछले आर्थिक वर्ष में कंपनी ने 2500 से भी कम यूनिट भारत में सेल की थी। अप्रैल से जून 2020 में कंपनी भारत में केवल 100 बाइक ही सेल कर पाई। यह कंपनी के सबसे खराब इंटरनेशनल परफॉर्मेंस में से एक है। जोसेन जेजिज ने हाल ही में कंपनी के पूर्व प्रेसिडेंट मैट लेविच को रिप्लेस किया था। अब कंपनी नई नीति के तहत दुनिया में अपनी बाइक्स की सेल को बूस्ट करेगी। लेकिन क्या दोस्तों आपको पता है कि हार्ले भारत में अपना कारोबार समेटने वाली पहली अमेरिकी कंपनी नहीं है। 2007 में अमेरिका की कार कंपनी जनरल मोटर्स ने भारत में अपना कारोबार बंद कर लिया था और गुजरात में अपना प्लांट बेच दिया था। वहीं पिछले साल भी फोर्ड ने अपनी अधिकांश संपत्तियां महिंद्रा एंड महिंद्रा के साथ जॉइंट वेंचर को ट्रांसफर कर दी थी। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर दुनिया की दिग्गज कंपनियां भारत में आकर फेल क्यों हो जाती हैं। ऑटो सेक्टर के जानकारों के मुताबिक इसकी वजह उन्हें भारतीय बाजार और इसकी जरूरतों को ना समझना है। नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए न्यूज़ 24।